गाइस, मैं हूं चांद, मैं हूं chandbaigreact और आज हम रिएक्शन करेंगे वायरल ट्रेन हॉर्न प्रैंक पे, जो कि इंडियन 5G प्रैंक जो है ना चैनल है उस पर अपलोड है। और प्रैंक भी भाई ज़बरदस्त है। तो इस भाई के प्रैंक जो है ना मैंने काफ़ी ज़्यादा देखे हैं। तो आज जो है ना मैंने यूट्यूब ओपन किया तो मेरे नज़र के सामने ये प्रैंक आया। तो गाइस आप भी ये प्रैंक देखें, बहुत ही मज़े का प्रैंक है, बहुत ही फ़नी है। तो जो है ना आपको ज़रूर मज़ा आएगा। तो हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, जिससे हमें मोटिवेशन मिलती है नई से नई वीडियो बनाने की। और प्लीज़ गाइस हमारी वीडियो पूरी देखा करें, जो है ना आपको ज़रूर मज़ा आएगा वीडियो देखने में। और आए देखते हैं प्रैंक। no. Hey! पीछे देखो, पीछे पीछे तो देखो। Voy a la playa, había subido la marea. Eso. Había subido la marea y encontré una paella. No. Lloré. No. पीछे देखो, पीछे पीछे तो देखो। Lloré. पीछे देखो, पीछे पीछे तो बहुत ही मज़े का प्रैंक था ये।
भाई आए हैं थोड़ी देर पहले ही, इन्होंने हमें ज्वाइन किया, तो इन्होंने सिर्फ एक आधा जो है ना क्लिप देखा है। तो भाई से इनका रिएक्शन पूछते हैं। भाई आपको कैसा लगा ये प्रैंक? भाई आपको कैसा लगा? बहुत अच्छी वीडियो थी भाई की। और आप भी ज़रूर जो है ना ये वीडियो देखें और हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे हमें मोटिवेशन मिलेगी नई से नई वीडियो बनाने की।